एक छोटे से गांव में मीठी नाम की एक बिल्ली रहती थी। मीठी बहुत होशियार और चंचल थी। गांव के बच्चे उसे बहुत प्यार करते थे क्योंकि वह उनके साथ खेलती और उछल कूद करती रहती थी। एक दिन गांव के अनाज घर में चूहे घुस गए। सब परेशान हो गए क्योंकि चूहे अनाज खराब कर रहे थे। तभी मीठी ने अपनी फुर्ती से सब चूहों को पकड़ लिया और अनाज बचा लिया। गांव वाले बहुत खुश हुए और मीठी को दूध और रोटी खिलाकर उसका धन्यवाद किया। उस दिन से मीठी सबकी हीरो बन गई।